हेलो दोस्तों, अगर आप प्लॉट लेना चाहते हैं तो यहाँ पे हम एक प्लॉट लेकर आए हैं राजनगर एक्सटेंशन में ब्रुक वैली करके। ये आप देख सकते हैं, अभी पूरा काम स्टार्ट हो चुका है। अगर एमनिटीज़ की मैं बात करूँ तो एमनिटीज़ जाएगी उस कोने में, और जो शॉप वगैरह आएंगी वो स्टार्टिंग से ही आएगी उस तरफ से, वहीं से आपका रास्ता है। और ये सामने मेरा निलाया ग्रीन सोसाइटी है जो कि रेडी टू मूव इन है, फैमिली इसमें शिफ्टेड है। बाकी एक वहाँ पे बनने स्टार्ट हो गया है मकान, तो वो अभी स्टार्ट हो जाएगा, ये बन के रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप चाहते हो जल्द से जल्द अपना प्लॉट बुक कराना है तो फ्यू यूनिट्स ही लेफ़्ट हैं, बहुत ही कम यूनिट्स बची हुई हैं। और 128 गज से लेके 90 गज से स्टार्ट है यहाँ पे।